भाई आज हमारी यूनिवर्सिटी में बॉनफायर की पार्टी होती है जिसमें एंट्री तो फ्री होती है लेकिन तिको शिको के पैसे देने होते हैं। तो हम जट को भी बुला लेते हैं अपने साथ। हसीब और शामिर से 3,000 लेके डीजे सिस्टम के इन्हें साइड पे करा दिया होता है। उसके बाद नोमी चुतियापे करने लग पड़ता है तो सेहब भी उसके साथ ही आ जाता है। कासिम साहब भी 7 बजे का कह के 8:30 बजे आ रहे होते हैं। भाई हम थोड़ा सा डांस डूंस मारते हैं क्योंकि पार्टी में आए हैं तो एंजॉय ना करें ये तो हो ही नहीं सकता। उसके बाद हम अब्दुल्ला भाई व्लॉगर और उसकी टीम से मिलते हैं। उसकी पूरी टीम पॉट पी के झूम रही होती है। उसके बाद पिज्जा शीजा खाने के लिए हम चले जाते हैं। जट साहब मेरी वीडियो देख रहे होते हैं। पिज्जा तो हम खा लेते हैं। दोस्त कहते हैं यार कुछ मीठे में भी होना चाहिए तो हम पहुंच जाते हैं सर्विस लाइन। तो भाई सर्विस लाइन से हम आग सेक के साथ में मीठा एंजॉय करके चले जाते हैं घर।